अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड्स, आजकल हमारे गांव में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, जिसकी वजह से नदी में बहुत ज़्यादा पानी आ गया। तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं बारिशों के बाद बनने वाली छोटी छोटी आबशारें दिखाऊंगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।